एक वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट होना कितना जरूरी है, इसके लिए आप 2 वीडियो देखो। मजा नहीं आ रहा है। मजा आया। तो साउंड इफेक्ट होना कितना जरूरी है, तो गाइस मैं आज आपको देने वाला हूं अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट। जी हां गाइस, अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट आपको प्योर YT पर किसी ने नहीं बताया होगा। इस साउंड इफेक्ट बारे में तो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो करते हैं स्टार्ट। गूगल ऐप ओपन करना है, सर्च बॉक्स में सर्च करना है माइंडस्टैंड्स। इतना सर्च करने के बट फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन कर देना है। रेड ब्लू बटन को दबा के साउंड सुन सकते हैं। Another day. Sticking out your Bruh. ऊपर के साइड में सर्च का ऑप्शन है, तो यूज पर दबाकर सर्च भी कर सकते हो। तो मुझे तो माउस का साउंड चाहिए, तो मैं माउस सर्च कर देता हूं। तो मैं फिर से कैमरा साउंड सर्च कर देता हूं, तो मेरे सामने पूरे कैमरा साउंड इफेक्ट आ गए। तो रेड बटन को दबा के साउंड सुन सकते हैं। I gotta follow. तो मुझे ये वाला साउंड चाहिए, तो मैं इसके नीचे पर क्लिक कर दूंगा। फिर सबसे नीचे डाउनलोड MP3 का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर फाइल में MP3 साउंड आ जाएगा। ऐसे वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग सीखना है तो एडिटर 7 को सब्सक्राइब करो। थैंक्स फॉर वॉच।